ये कहानी है मौधा की। एक ऐसा राज्य खुद कहां समयते पे इंसान हुआ करता था। राजा विक्रम सिंह जो ताज को संभाल कर रखती थी। राज्य तलवार से नहीं चलता महाराज, वह चलता है विश्वास से। और तभी आई, लेकिन वाजदाती आई, मदाई। आपको महसूस करती हूँ। ये सही नहीं है, लेकिन फिर भी मैं खुद को रोक नहीं पा रहा। जो दिल कहे वही सच होता तो है महाराज, बाकी सब डर है। आविष्मेष आज राजा गिरा है। ये निर्णय रानी का नहीं, मौधा के कानून का है। जिसने राज्य के विश्वास को धोखा दिया उसे मृत्यु दंड मिलेगा। मैं सिंहासन छोड़ रही हूँ, लेकिन आत्मसम्मान नहीं। पद्मावती, मैं राजा नहीं, आज बस एक गुनहगार हूँ। माता, जीवन हारने के लिए नहीं होता, जीवन लड़ने के लिए होता है। आज से तू मेरा बेटा है, खून से नहीं, कर्म से। मैं राजा बनूंगा, लेकिन पहले इंसान रहूंगा। जहां प्रेम धोखा बन जाए, वहां न्याय जन्म लेता है। और यही मौधा की रानी की अमर कहानी है। क्यों मेरे कदम हर गलती की याद दिलाते हैं? माँ, क्या आप ठीक हैं? कौन आप हैं? यहाँ अकेली क्यों हैं? मुझे जीवन चाहिए और मैं उम्मीद की तलाश में हूँ। जहां कभी शोर था, आज वहां सिर्फ खामोशी गूंजती है। महाराज, मैंने बस प्रेम किया। क्या ये भी अपराध है? क्या प्रेम भी अब दंडनीय है? प्रेम शायद यही मेरी नई उम्मीद है। शायद भविष्य अब सिर्फ दुख नहीं। माँ, अब मैं आपका बेटा हूँ और आप मेरी दुनिया। हाँ बेटा, तू मेरे लिए खून से नहीं। सुनो बेटा, सिंहासन पाने से पहले आदमी बनना जरूरी है। ताकत बिना। मुझे राजा बनने की जल्दी नहीं है, पहले मैं अपने लोगों का बेटा बनना चाहता हूँ। मेरा बेटा बड़ा हो रहा है, क्या वो तैयार है? क्या मौधा अब सुरक्षित रहेगा? एक समय आता है जब केवल ज्ञान और साहस ही राज्य को बचा सकते हैं। मौधा पर अंधेरा छाया था। मौधा की मिट्टी की रक्षा करो, डर से नहीं, सम्मान से लड़ो। ये हमारा घर है। मेरे बेटे, तू अब वही बनेगा जो मैं चाहती थी, न्यायप्रिय और साहसी। ये जीत मेरी नहीं, ये मौधा की है। ये हर उस इंसान की है जिसने विश्वास रखा। आज सिंहासन केवल राजा का नहीं, ये एक नए युग का प्रतीक है, न्याय और प्रेम का युग। मैं राजा बनूंगा, लेकिन पहले इंसान रहूंगा। ताकत से नहीं, न्याय से मैं मौधा को आगे ले जाऊंगा। ये मेरी कहानी का अंत नहीं, ये मौधा की नई शुरुआत है। कहानी खत्म नहीं होती, क्योंकि सच्चा न्याय और प्रेम हमेशा जीवित रहते हैं। और यही है मौधा की रानी की अमर कथा।